मेरी पहली कविता का शीर्षक है पल भर के लिए। पल भर के लिए ही सही मैं अपने कुछ पल लिख रही हूँ। कलियों पर उड़ते भंवरों की तरह जरा मैं मचल मचल लिख रही हूँ। हवा में उड़ता हुआ आंचल हो जैसे, ऐसे मैं थाम अपनी कलम लिख रही हूँ। उगते हुए सूर्य की पहली किरण के जैसे मैं कविता अपनी पहले पहल लिख रही हूँ। आगे की होगी ये जिंदगी फिर कैसी, आज की सोचकर वो कल लिख रही हूँ। फिसल न जाऊं कहीं इन राहों पर मैं, अब इसलिए थोड़ा मैं संभल लिख रही हूँ। दुख सुख के लम्हों की याद में आंखों को यूं कर सजल लिख रही हूँ। पल भर की ये अजनबी सी है जिंदगी, उसी जिंदगी पर एक गजल लिख रही हूँ। दिल में मचलती हुई तरंगों की मैं आज जैसे कोई हलचल लिख रही हूँ। जिन पलों में जी है ये जिंदगी मैंने, पल भर के लिए वही पल दो पल लिख रही हूँ। अगली कविता का शीर्षक है हम ऐसे ही हैं। हम सपने ही नहीं बेचते, हकीकत भी बात करते हैं। मोल तलवार का ही करते हैं, अलग उससे मयान रखते हैं। बात कागज की नहीं करते, दिलों को दरमियान रखते हैं। सिर्फ चोट ही नहीं पहुंचाते, जज्बों की कमान रखते हैं। दुश्मन कितनी चालें चल ले, दोस्ती का ध्यान रखते हैं। स्वार्थ से भरे इस जहां में अपनी अलग जुबान रखते हैं। अंधों की इस बस्ती में रोशन अपना मकान रखते हैं। भटकती मंजिलों की तलाश में फौलादी कदमों के निशान रखते हैं। अब तुम कुछ भी कर लो, हम तो इरादों में तूफान रखते हैं। भीड़ भाड़ से भरी इस दुनिया में अपना एक अलग शमशान रखते हैं। अर्थी को कोई कांधा दे न दे, हरदम तैयार कफनो सामान रखते हैं। पत्थरों से बने इस शहर में अपने मंदिर में अपना भगवान रखते हैं। कोई विश्वास करे या ना करे, इस दिल में एक इंसान रखते हैं। थोड़ी सी आन, थोड़ी सी बान और थोड़ी सी शान रखते हैं। मेरी इस कविता का शीर्षक है मैं भी कैसी पागल हूँ। अपनों में अपने ढूंढती हूँ, गैरों में सपने ढूंढती हूँ। मैं भी कैसी पागल हूँ, यहाँ पर क्या क्या ढूंढती हूँ। पत्थरों में दिल को ढूंढती हूँ, तन्हाई में महफिल ढूंढती हूँ। मैं भी कैसी पागल हूँ, यहाँ पर क्या क्या ढूंढती हूँ। कांटों में चमन को ढूंढती हूँ, धरती में गगन को ढूंढती हूँ। मैं भी कैसी पागल हूँ, यहाँ पर क्या क्या ढूंढती हूँ। अजनबी में रिश्ते ढूंढती हूँ, इंसान में फरिश्ते ढूंढती हूँ। मैं भी कैसी पागल हूँ, यहाँ पर क्या क्या ढूंढती हूँ। रैना में सवेरा ढूंढती हूँ, मौजों में बसेरा ढूंढती हूँ। मैं भी कैसी पागल हूँ, यहाँ पर क्या क्या ढूंढती हूँ। शायद यही नया दौर है, शायद यही नया ज़माना है, शायद यही नए जज्बे हैं। शायद मैं ही ऐसी पागल हूँ जो ऐसे आज में कल को ढूंढती हूँ। मुर्दों में हलचल ढूंढती हूँ। मैं भी कैसी पागल हूँ, कहाँ पर क्या क्या ढूंढती हूँ। मेरी इस कविता का शीर्षक है तृप्ति। सबको तृप्त करो सदा, ऐसी तुम्हारी तृप्ति रहे। पर निज जीवन को महकाओ, ऐसी तुम्हारी प्रकृति रहे। जिंदगी जीना सीख जाए, ऐसी तुम्हारी हस्ती रहे। दुख में भी सुख खोजो, ऐसी तुम्हारी मस्ती रहे। सुंदर सृजन करो सदा, ऐसी तुम्हारी सृष्टि रहे। नेह का मेह सदा बरसे, ऐसी तुम्हारी वृष्टि रहे। सब में तुम देखो अच्छा, ऐसी तुम्हारी दृष्टि रहे। हर मझदार को पार करे, ऐसी तुम्हारी कश्ती रहे। मेरी इस कविता का शीर्षक है मेरा देश महान हो गया। आज अपने देश में बदल गया बहुत कुछ। राजनीति के दाव पेचों और कुचालों से आज मेरा देश महान हो गया। कुचक्रों और इन बड़े बड़े घोटालों से अरे मेरा देश महान हो गया। पहले अपहरण होता था इंसानों का। हैरत की बात अब ये हुई कि आज इंसानों के साथ साथ अपहृत पूरा विमान हो गया। अरे मेरा देश महान हो गया। कितनी तरक्की हुई है आज़ादी के बाद, सब कुछ बदलने लग गया। कुछ लोग तो बेहद अमीर हुए, गरीब बाकी पूरा जहान हो गया। अरे मेरा देश महान हो गया। अस्त्र शस्त्र की होड़ अब ऐसी लगी है
कि सब समस्याएं गौण हुई, बस एक ही बात छपी अखबारों में और परमाणु बम का अब नाम हो गया। अरे मेरा देश महान हो गया। पूरी एक शताब्दी वैसे तो बदल गई, अब फर्क पड़ा बस कुछ इतना ही। पहले कुछ लोग थे बेईमान, अब पूरा ढांचा बेईमान हो गया। अरे मेरा देश महान हो गया। पहले देश की मिट्टी से भी आती थी खुशबू, पर अब आलम कुछ ऐसा है, देश अपना लगने लगा बेगाना और विदेशों का चर्चा आम हो गया। अरे मेरा देश महान हो गया। कभी छलकती थी हर बात में अपनी सभ्यता संस्कृति, पर आज दौर कुछ ऐसा हुआ कि अमृत भी विष लगने लगा, फैशन हर हाथ में जाम हो गया। अरे मेरा देश महान हो गया। जिस संगीत और कला की पूजा होती थी मंदिरों में, आज मौसम कुछ ऐसा बदला कि भारतीय संगीत सहना भी मुश्किल हुआ और पश्चिमी धुनों पर थिरकना सुबह शाम हो गया। अरे मेरा देश कितना महान हो गया। अंग्रेजी से हारने लग गई अब हिंदी भाषा, बना फैशन अब कुछ ऐसा कि काम चलने लगा सिर्फ हाय हेलो से, नमस्ते करना अब खिलाफे शान हो गया। अरे मेरा देश महान हो गया। सुख और शांति की विदाई ऐसी होने लगी, छोटे से सिर्फ एक ही दंगे में पूरा मोहल्ला हो गया खाली और आबाद ये सारा शमशान हो गया। अरे मेरा देश महान हो गया। कभी इस एकता में तो बहुत बल होता था, पर अब इकट्ठे रहना भी मुश्किल। फर्क इंसान इंसान में हुआ, कोई हिंदू और कोई मुसलमान हो गया। अरे मेरा देश महान हो गया। देश अपना वास्तव में ही गया है बदल, पर यह बदलाव बहुत दुखद है और सच्चाई तो यही है कि मेरा देश जो कभी महान था, आज तो वह बदनाम हो गया। अब मैं कैसे कह दूं कि मेरा देश महान हो गया। मेरी कविता का शीर्षक है लक्ष्मी देवी। भोला बालक एक अबोध, माँ ने कराया उसको बोध, ज्ञान कराया उसे देवी और देवताओं का, हमारे धर्म के प्रभु और माताओं का। पहले बताया माँ दुर्गा के बारे में, जो शक्ति की हैं देवी। फिर बताया माँ सरस्वती के बारे में, जो विद्या की हैं देवी। और बताया माँ लक्ष्मी के बारे में, जो धन की हैं देवी। पुत्र ने पूछा, माँ ये जो तीनों देवियां खड़ी हैं, बोलो कौन इनमें सबसे बड़ी हैं? माँ ने बताया, पुत्र वैसे तीनों देवियां बड़ी हैं, पर इनमें जो बीचों बीच खड़ी हैं, जिनके हाथ से यूं पैसे गिरे हैं और जिनके पांव कमल पर पड़े हैं, वह देवी ही सबसे बड़ी हैं। पूरी दुनिया उनके दम पर खड़ी है। इस देवी की माया के हैं रूप अनोखे, इसके लिए दिए अपनों ने अपनों को धोखे। धन से ही तो दुनिया सारी चले है, इसके बिना तो हर खुशी खले है। शक्ति और विद्या भी इसके बिना अधूरी, लक्ष्मी की कृपा बिना कोई इच्छा होती नहीं पूरी। पूजा इसकी करता है हर इंसान, आज तो ये है भगवानों की भी भगवान। जिसके पास है लक्ष्मी बना वही महान, फिर क्या दुनिया का धर्म और क्या ईमान। कविता का शीर्षक है पापा की बेटी। पापा की उंगली पकड़कर चली हूँ मैं, पापा की गोद में रखकर सर पली हूँ मैं पापा की बेटी हूँ। अपने पापा का विश्वास हूँ मैं, उनका अनकहा सा एहसास हूँ मैं। पापा की जिंदगी का रंग हूँ मैं, हरदम पापा के संग हूँ मैं। सुखों और नाजों में पलकर आगे बढ़ी हूँ मैं, पापा की उंगली पकड़कर चली हूँ मैं पापा की बेटी हूँ। पापा के दिल का टुकड़ा हूँ मैं, उनके सपनों का जैसे मुखड़ा हूँ मैं। हर बात अपनी पापा से मनवाती हूँ, कभी प्यार तो कभी गुस्सा दिखाती हूँ। फूलों भरी बगिया की जैसे एक कली हूँ मैं, पापा की अंगुली पकड़कर चली हूँ मैं पापा की बेटी हूँ। अगली कविता का शीर्षक है आदत हो गई है। महफिलों से डर लगने लगा है, तन्हाइयों की ऐसी आदत हो गई है। साए के सिवा कोई दोस्त नहीं दिखता, परछाइयों की ऐसी आदत हो गई है। अब कुछ भी बुरा लगता नहीं, रुसवाइयों की ऐसी आदत हो गई है। खुद पर भी अब हंसने लगे हैं, जग हंसाइयों की ऐसी आदत हो गई है।
मौत से भी डर लगता नहीं अब, विदाइयों की ऐसी आदत हो गई है। आंधी तूफान का हम मज़ा लेते हैं, तबाहियों की ऐसी आदत हो गई है। इस कविता का शीर्षक है मेरा जन्मदिन। आज दिल कुछ उदास है, साथ ही आज दिल खुश भी है। कहने का मतलब है कि दिल उदासी से घिरा भी है और खुशियों से भरा भी है। उदासी इस बात की कि ज़िंदगी का 1 साल और कम हो गया, खुशी इस बात की कि ज़िंदगी ने 1 साल और जी लिया। साथ ही सुबह से इंतज़ार भी है कुछ लोगों की शुभेच्छाओं का, कुछ सहेलियों की मुबारकों का, क्योंकि आज मेरा जन्मदिन है। ये जन्मदिन जो कई सालों से यूं ही चला आ रहा है और न जाने कब तक चलता रहेगा, पर मेरी ख्वाहिश यही है कि जहाँ भी रहूँ, जैसे भी रहूँ जितने भी दिन, कुछ लोगों को हमेशा याद रहे ये मेरा जन्मदिन। आँखों में सपने सजाए, दिल में यादें बसाए, पल पल छिन छिन हर साल याद रहे ऐ खुदा खुद मुझको मेरा जन्मदिन। साथ ही एक बात और भी सोचती हूँ कि हिसाब करूँ ज़रा मैं, पिछले सालों क्या खोया क्या पाया मैंने। पर फिर सोचती हूँ खोया तो कुछ नहीं, बस पाया ही पाया मैंने। साथ लाई ही क्या थी, बस अपना ही एक साया। फिर क्या करूँगी यूँ दिनों का हिसाब गिन गिन, कोई पूछे तो बस यही बताऊँगी आज है मेरा जन्मदिन। आज सबने मुबारकें भेजी, शुभेच्छाएं दी, जी करता है कि एक बार खुद से भी मैं कह दूँ हैप्पी बर्थडे टू मी। अगली कविता का शीर्षक है सब कुछ बदल गया है। हर बाग में फूल खिले हैं पर महक कहीं नहीं है, बात ये है बाग बगीचा बदल गया है। हर तरफ है दर्द ही दर्द पर दवा कहीं नहीं है, बात ये है इलाज अब बदल गया है। हम क्या सोचें कल की जब हमारा आज नहीं है, बात ये है समा अब निकल गया है। चारों तरफ है दौड़ ही दौड़ पर मंजिल कहीं नहीं है, बात ये है मौका अब फिसल गया है। हर तरफ है हिंदू मुस्लिम पर इंसान कहीं नहीं है, बात ये है मजहब अब बदल गया है। हर तरफ है पूजा शैतान की, भगवान अब कहीं नहीं है, बात ये है मंदिर अब बदल गया है। अब तो उठो और जागो, इन अंधेरों को दूर भगा दो, बात ये है दिन अब निकल गया है। अगली कविता का शीर्षक है खुदा करे तुम्हारी कलम चले इस तरह कि कोई भी इसे रोक न पाए। तुम्हारी कविता की शक्ति से तुम्हारा जीवन अमर बन जाए। ऊंचा उठो तो कुछ इस तरह से कि हर ऊंचाई खुद झुक जाए। भाग्य क्या कोई लिखे तुम्हारा, किस्मत खुद तुम तक चलकर आए। जिंदगी को जियो तुम ऐसे कि हर पल एक यादगार बन जाए। जुबां के धनी बनो तुम ऐसे, हर बात तुम्हारी किसी का एतबार बन जाए। अगली कविता का शीर्षक है अपना गांव। बरसों बाद गांव अपने लौटे तो वहाँ कुछ दोस्त पुराने मिले। भटके शहरों में मुद्दतों तक बस बरगद तले ही ठिकाने मिले। पूरी जिंदगी डगमगाहट में बीती, गांव की हवा में जीने के बहाने मिले। जिंदगी की उलझनों में जो राग थे छूटे, आज अपने होठों पर वही तराने मिले। परायों के शहर में कोई मिला नहीं, पर यहाँ अपनों की तरह बेगाने मिले। महलों में रहकर भी तसल्ली न मिली, सुकून की तलाश में बस वीराने मिले। गांव की गली में जो मुड़कर देखा तो झोपड़ी में भी आशियाने मिले। सच अपना गांव तो अपना है, जहां पहुंच फिर वो दिन सुहाने मिले। इस कविता का शीर्षक है मृत्यु का उत्सव। कल शाम जब सड़क से गुजर रही थी, तब देखा कुछ लोगों को झुंड बनाकर चलते हुए। शायद वे किसी शव को जलाकर या दफनाकर आ रहे थे, किंतु चेहरों से तो ऐसा जाहिर न था। उनमें से कुछ लोग हंस रहे थे,
कुछ बतिया रहे थे आपस में। ऐसा लगता था कि मानो वे कोई उत्सव मनाकर लौट रहे हों। हाँ, आज मृत्यु एक उत्सव ही तो बनकर रह गई है, चीखों, आहों और आंसुओं का उत्सव। मृत्यु और उत्सव में फर्क रह ही कहाँ गया है। दर्द, प्रेम, पीड़ा और अपनापन तो जैसे कहीं बह गया है। हाँ, मृत्यु एक उत्सव ही तो है, 13 दिनों तक चलने वाला उत्सव, जिसमें लोग शोक मनाते हैं, आंसू बहाते हैं। ऐसा करना शायद ज़रूरी हो गया है इस मौके पर। ऐसा न करने वाले फिर अपने थोड़ी कहलाते हैं। इस मौके पर लोगों को चाहे अनचाहे आंखों से नीर बहाना पड़ता है। मन कहे ना कहे, ऊपरी तौर पर तो ये शोक जताना पड़ता है। समय हो या ना हो, मृत्यु का ऐसा उत्सव मनाना पड़ता है। न चाहते हुए भी खास सगे संबंधियों को आना पड़ता है। परायों को भी इस समय अपनों का भेष बदल जाना पड़ता है। विडंबना देखिए रिश्तों की। जिस व्यक्ति की उम्र भर अवहेलना की गई, आज उसके मृत्यु पर उसे कुछ खास बतलाना पड़ता है। मिली नहीं जिसका हाल देखने की फुर्सत जिंदगी भर, जिंदगी के इस अंतिम समय में उसे विदा करने जाना पड़ता है। पर याद रहे कि मौत तो एक चिरंतन सत्य है। जिस जहाँ को वो गया, एक दिन वहीं सभी को जाना पड़ता है। अरे ये तो कलयुग है, जैसा करोगे वैसा भरोगे। मौत को एक उत्सव ना बनाओ तो ही अच्छा है। दिल में दिवंगत के प्रति जरा सा दर्द हो, वही सच्चा है। ऐसा बाहरी दिखावा बंद हो तो ही अच्छा है। जिंदगी तो एक छोटा सा सपना है, मौत का आगमन तो पक्का है। अगली कविता का शीर्षक है खुद को ही सोचती हूँ मैं, बस खुद को ही सोचती हूँ मैं। कभी ख्वाबों में तो कभी ख्यालों में, कभी जवाबों में तो कभी सवालों में, खुद को ही सोचती हूँ मैं। जब भी वक्त मिलता है बस खुद को ही सोचती हूँ मैं। इतना सोचा फिर भी न जान पाई मैं खुद को, क्या चाहती हूँ क्या खोजती हूँ यही समझ न आई मुझको। कभी इन चाहों में तो कभी इन पनाहों में, कभी जाने में तो कभी अनजाने में, बस खुद को ही रोकती हूँ मैं। जब भी वक्त मिलता है खुद को ही सोचती हूँ मैं। कभी कुछ पूछने को मन चाहे, कभी सब बताने को जी चाहे, कभी खुद अपनी ही हसरतों पर खुद मिट जाने को जी चाहे। बस इन्हीं बूझी अनबूझी पहेलियों में खुद को ही टटोलती हूँ मैं। जब भी वक्त मिलता है बस खुद को ही सोचती हूँ मैं। अगली कविता का शीर्षक है माया का फेर। माया के फेर में कुछ ऐसा पड़ा इंसान, उसे तो अब भूल गया भगवान। अनेक मसलों की चिंता उसे सताती है, अब तो बारी भजन की सबसे बाद आती है। ज़रूरत अब जिंदगी की बढ़ने लगी है, कमी हर चीज़ की खलने लगी है। हाय दिन रात कितनी चिंता सताती है, गोली खाने के बाद भी नींद नहीं आती है। पहले आलम ये था कि घर में एक कमाता था, उस एक की कमाई पूरा घर खाता था। हालत अब ये है कि बीवी भी कमाती है, पर फिर भी हर मंशा अधूरी रह जाती है। पहले 1 रुपया हुआ करता था 100 के बराबर, और 100 रुपया हुआ 1 के बराबर। अरे ये महंगाई दिनों दिन बढ़ती जाती है, रुपए की कीमत रात दिन घटती जाती है। घर गृहस्थी चलाना हुआ मुश्किल कितना, आसमान से हो तारे तोड़ लाना जितना। घर की गाड़ी कदम कदम पर रुकती जाती है, पसीने की जगह जिंदगी अब खून बहाती है। मेरी इस अगली कविता का शीर्षक है मैं, जो एक मानव स्वभाव को समर्पित की गई है। कभी खुली किताब हूँ तो कभी छुपा राज हूँ, कभी मैं बेजुबां हूँ तो कभी खनकता साज हूँ। कभी मैं धरती हूँ तो कभी खुला आकाश हूँ, कभी मैं मंजिल हूँ तो कभी भटकती तलाश हूँ। कभी दया से भरी हूँ तो कभी गुस्से में चूर हूँ, कभी नम्रता से झुकी हूँ तो कभी खुद में मगरूर हूँ। कभी सूना वीराना हूँ तो कभी रंग भरी तस्वीर हूँ, कभी खुद अपनी तो कभी दूसरे की तकदीर हूँ।
कभी कहीं उजाला हूँ तो कभी कभी अंधकार हूँ, कभी किसी की जीत हूँ तो कभी किसी की हार हूँ, कभी प्रीत हूँ तो कभी किसी की शिकायत हूँ, कभी दुआ हूँ तो कभी खुदा की इनायत हूँ, कभी खुश हूँ तो कभी कुछ उदास हूँ, कभी बहुत दूर हूँ तो कभी बिल्कुल पास हूँ, कभी कड़ी धूप हूँ तो कभी घनी घनी छाया हूँ। अरे इतने रूप है मेरे, लगता है मैं तो माया हूँ। इस कविता का शीर्षक है महंगाई। महंगाई ने कमर तोड़कर रख दी, दम निकल गया एक घर चलाने में। 100 रुपए की कीमत कुछ नहीं, आता था कभी बहुत कुछ 4 आने में। धर्म ईमान अब कुछ भी नहीं रहा, ईमान बेचना पड़ा एक बिल चुकाने में। सोना इतना महंगा हो गया कि तनख्वाह पूरी चली गई एक नथनी बनाने में। फरमाइशें इतनी लंबी होती गई, अंगूठी बेचनी पड़ी दोस्त की शादी में जाने में। महंगाई ने कमर तोड़ कर रख दी, दम निकल गया घर चलाने में। शिक्षा के मायने बदल गए इतने, डोनेशन भारी देना पड़ा एक प्रवेश दिलाने में। पेट्रोल सचमुच सोना बन गया, जेब हल्की हो गई स्कूटर की टैंकी भरवाने में। महीना कितनी मुश्किल से बीतता है, इंतज़ार रहता है एक तारीख के आने में। आज़ादी आई, बदलाव भी आया, रिश्ते बन गए पैसे के अब इस ज़माने में। महंगाई ने कमर तोड़ कर रख दी, अरे दम निकल गया एक घर चलाने में। 10 दिन ओवर टाइम करना पड़ा बाज़ार से बच्चे का खिलौना लाने में। रिश्वत लेना बहुत ज़रूरी हो गया, शर्म आती थी अपने हाथ फैलाने में। तोहफा महंगा ही लेना पड़ा, करना ये ज़रूरी था मेरी साख जमाने में। पूरी जवानी खर्च हो गई पिता की अपनी पुत्री का कन्यादान कराने में। महंगाई ने कोई कसर नहीं छोड़ी आज इंसान को एक हैवान बनाने में। महंगाई ने कमर तोड़कर रख दी, दम निकल गया एक घर चलाने में। मेरी अगली कविता का शीर्षक है मृगजल। आज भावना है पर एहसास नहीं है, एक आशा है जिसका विश्वास नहीं है। दिल में हौसले तो हैं बुलंदियों के, पर इन बुलंदियों का प्रयास नहीं है। चाहत की है बहुत मंजिलों की, पर इन मंजिलों की तलाश नहीं है। आरज़ू तो है जीवन को जीने की, पर इसे जीने का साहस नहीं है। तमन्ना है ऊंचाइयों को छू लेने की, पर ऊंचाइयों का एहसास नहीं है। स्वप्न है चांद तारों को पाने का, पर धरातल का आकाश नहीं है। हाँ, मैं एक आशा हूँ, पर मेरी ये आशा निराश नहीं है। अगली कविता का शीर्षक है क्या से क्या हो गया। न जाने ये कब किस तरह ये क्या से क्या हो गया। किस्मत से जो कुछ मिला था दुर्भाग्य से वो सब खो गया। न जाने ये कब किस तरह ये क्या से क्या हो गया। सितम पर सितम देखिए कि अपने तो गैर हुए ही, और भी हैरान मैं तब हुआ अपना साया भी जब पराया हो गया। न जाने ये कब किस तरह ये क्या से क्या हो गया। गिरगिट तो रंग बदलते ही हैं, पढ़ा था मैंने ये किताबों में। बदलते वक्त में जब दोस्तों को देखा तो ये विश्वास हो गया। न जाने ये कब किस तरह ये क्या से क्या हो गया। आना था जिनका हमारे घर में हर रोज़ यूँ इस तरह सुबह शाम, अब गली से हमारी गुजरना भी ऐसे उन्हें नागवार हो गया। न जाने ये कब किस तरह ये क्या से क्या हो गया। कश्ती डूब रही थी किनारे पर, कुछ दोस्त पास ही खड़े थे। खुद बचना जो चाहा मैंने, मुझ पर दोस्तों का ही वार हो गया। न जाने कब किस तरह ये क्या से क्या हो गया। मुश्किल के इस वक्त में दोस्तों और दुश्मनों की मुझे अब थोड़ी सी पहचान हो गई। अरे अब मैं ज़रा समझदार हो गया। न जाने कब किस तरह ये क्या से क्या हो गया। रौनक हुआ करती थी कभी मेरे दम से जिनकी महफिल में, आज उन्हीं लोगों की नज़रों में मैं बिल्कुल बेकार हो गया।
न जाने ये कब किस तरह ये क्या से क्या हो गया। कर्ज बढ़ने अब लग गया और जेब खाली हो गई। उधार जो लिया था कभी आज 2 का 4 हो गया। न जाने ये कब किस तरह ये क्या से क्या हो गया। कभी जो लोग पला करते थे मेरी ही बदौलत इतनी शान से, आज देखिए उन सभी का ही मेरे सिर पर ऐसे उधार हो गया। न जाने ये कब किस तरह ये क्या से क्या हो गया। अगली कविता का शीर्षक है दरवाज़ा। अपने में एक पहचान होता है दरवाज़ा, हर दस्तक की शान होता है दरवाज़ा। घर में रहने वालों की लाज होता है दरवाज़ा, हर सवाल का ये जवाब होता है दरवाज़ा। दूर से ही बहुत कुछ बता देता है दरवाज़ा, अंदर के कई राज छुपा देता है दरवाज़ा। अपने आप में एक पहचान होता है दरवाज़ा, अपने मालिक की शान होता है दरवाज़ा। कई राजों को छुपाए एक राज होता है दरवाज़ा, सपनों के एक महल का साज होता है दरवाज़ा। अपनों के लिए खुलने को तैयार होता है दरवाज़ा, सच में घर का तो पहरेदार होता है दरवाज़ा। हर आहट को पहचानने का हकदार होता है दरवाज़ा, हर दस्तक को संवारने में जानदार होता है दरवाज़ा। किसी की मंजिलों की तलाश होता है दरवाज़ा, अपनेपन और प्यार की आस होता है दरवाज़ा। अगली कविता का शीर्षक है खुदाई। दुनिया बनाने वाले कैसी ये तेरी खुदाई है, कहीं पर मातम मने कहीं बजे शहनाई है। कहीं बजे डंके किसी के, कहीं हो रही रुसवाई है। दुनिया बनाने वाले कैसी ये तेरी खुदाई है, सज़ा इस जन्म की है या पाप है पिछले कर्म का। कौन जान पाया है ये रहस्य तेरे मर्म का। कहीं फूलों से स्वागत है तो कहीं कांटों से विदाई है। दुनिया बनाने वाले कैसी ये तेरी खुदाई है। कहीं शतरंजी खेल चले लकीरों का, कहीं पलट जाए रुख तकदीरों का। कहीं लिखा मेल है तो कहीं कभी सदा की जुदाई है। दुनिया बनाने वाले कैसी ये तेरी खुदाई है। कहीं सेठ की माला माल भरी तिजोरी है तो कहीं कोई पापी पेट करता चोरी है। कहीं सिर्फ कटौती है तो कहीं खूब मिले भरपाई है। दुनिया बनाने वाले कैसी ये तेरी खुदाई है। कहीं पड़ी खुदा की मार किसी पर, कहीं बरसी प्यार की फुहार किसी पर। कहीं नजरे कर्म है तेरा तो कहीं लाठी बरसाई है। दुनिया बनाने वाले कैसी ये तेरी खुदाई है। चले हर मौसम पर तेरी ही हुकूमत, तुझसे ही ये दुनिया और ये कुदरत। कहीं छमछम बरसे सावन, कहीं आँख सूखी बरसाई है। दुनिया बनाने वाले कैसी ये तेरी खुदाई है। अगली कविता का शीर्षक है बचपन सयाना हो गया। जब वक्त ज़रा पुराना हो जाता है तब कोई बचपन सयाना हो जाता है। बड़ों की बात छोटी लगने लगती है, तब इनके कदमों में ज़माना हो जाता है। भोलापन और प्यार विदा ले लेता है, बचपन का हर किस्सा पुराना हो जाता है। जीवन की रंगीनियों में ममता को भूल दिल बेफिक्र मस्ती में दीवाना हो जाता है। दूरियों और फासलों का एहसास बढ़ने लगता है, मानो हर रिश्ता बेगाना हो जाता है। शायद किसी ने ठीक ही कहा है कि गुजरा हुआ ज़माना आता नहीं दोबारा। जो नया है आज वही कल पुराना हो जाता है। कितनी जल्दी कोई बचपन सयाना हो जाता है। अगली कविता का शीर्षक है कविता। आत्मा की आवाज़ है कविता, कवियों का साज है कविता। राही की राह है कविता, वियोगी की आह है कविता। प्रेमी की तड़प है कविता, प्रेम की कसक है कविता। साहित्य की तरंग है कविता, सुरों का मृदंग है कविता। एक अनछुई भावना है कविता, साधक की साधना है कविता। किसी की चाहत है कविता, दिल की राहत है कविता।
खुदा की बंदगी है कविता, मेरी तो जिंदगी है कविता। एक सुरीला सफर है कविता, बहुत नशीला कहर है कविता। दुख सुख का राग है कविता, हर दाग से बेदाग है कविता। एक अबूझ पहेली है कविता, रसिकों की सहेली है कविता। एक कोमल एहसास है कविता, बहुत बहुत खास है कविता। अगली कविता का शीर्षक है सच तो ये है। दोस्ती तोड़ दी उसने, पूछो मत कि क्यों। सच तो ये है कि वो थोड़ा मगरूर था। दोस्ती छोड़ दी मैंने, बताओ तो कैसे बताऊं। सच तो ये है कि मैं बहुत मजबूर था। फासले मिट न सके मेरे चाहने पर भी, मैं तो पास था उसके पर वो दिल से दूर था। जलन की उससे बू आने लगी, मसला था कुछ ऐसा ही। उसके इस बड़े शहर में मैं थोड़ा सा मशहूर था। अगली कविता का शीर्षक है समय। समय की धारा में हम सब हैं बहते हुए, बड़े बुजुर्ग चले गए ये हमसे कहते हुए। समय होता नहीं कभी किसी का भी पाबंद, समय रखता नहीं किसी से कोई भी संबंध। इसकी शांत वेग और सौम्य धारा, बिल्कुल करती नहीं प्रतीक्षा गवारा। पत्थर पर्वत कोई भी इसे बांध सके ना, इस दुर्गम वक्त को तो कोई लांग सके ना। इसकी टिक टिक इंसान को सजग बनाती, भविष्य की ओर कदम बढ़ाकर भूत को भगाती। अजब धारा इसकी कभी भी रुकती न रुकाती, ये सारे बंधन तोड़ अजब मस्ती में गाती। साथ ही कहती रात गई अब हुआ सवेरा, रे पगले जाग जीवन शेष बचा क्या तेरा। सुनो जरा समय कहे एक ही बात, रहूंगा नहीं खड़ा, चलना है तो चलो मेरे साथ। अगली कविता का शीर्षक है चंद लकीरें। हंसी हम राही और दिलकश मंजर, दिल में ये तस्वीरें लिए बैठे हैं। खुदा इनमें जरा रंग तो भर दे, हाथ में चंद लकीरें लिए बैठे हैं। तेरे सोचने से ही मुकद्दर संवर जाएगा, हम तो खाली ये तकदीरें लिए बैठे हैं। हमसे चाह कर भी आया न जाएगा, पाँव में हम ऐसी जंजीरें लिए बैठे हैं। अगली कविता का शीर्षक है काश। जमी आसमां को छू ले और आसमां जमी पर उतर आए, ऐसा मुमकिन तो नहीं है मगर मैं चाहती हूँ काश ऐसा हो जाए। जिंदगी मौत को डरा दे और मौत जिंदगी से हार जाए, ऐसा मुमकिन तो नहीं है मगर मैं चाहती हूँ काश ऐसा हो जाए। दुश्मन अपनी रंजिशें भुला दे और वह दोस्त बन जाए, ऐसा आसान तो नहीं है मगर मैं चाहती हूँ काश ऐसा हो जाए। आदमी हैवानियत छोड़ दे और इंसान इंसान हो जाए, ऐसा मुश्किल तो है ज़रूर मगर मैं चाहती हूँ काश ऐसा हो जाए। गर ऐसा हुआ कभी तो संभव है बहुत कि ये धरती जन्नत हो जाए। सच मैं चाहती हूँ काश ऐसा हो जाए। अगली कविता का शीर्षक है तुम याद आ गए, जो ईश्वर को समर्पित की गई है। अंधेरों के साये में रोशनी जरा जरा, चेहरे दिखाती रही कि तुम याद आ गए। मंदिर की सीढ़ियों पे बढ़ती हुई डगर, यूं लौ जलाती रही कि तुम याद आ गए। तन्हाई के आलम में मुस्कुराहट कभी कभी खिलखिलाती सी रही कि तुम याद आ गए। अपनी ही किसी बात से होकर के यूं खफा, खुद को मनाती रही कि तुम याद आ गए। महके हुए चमन में ये बहकी हुई हवा, खुशबू चुराती रही कि तुम याद आ गए। छोटा सा एक पंछी था जिसे खुली खुली हवा उड़ना सिखाती रही कि तुम याद आ गए। अगली कविता का शीर्षक है कोई उम्र भर साथ नहीं चलता। जिंदगी के सफर में बचपन 2 ही कदम साथ चला और फिर दामन छोड़ गया। प्यारी गुड़िया और खिलौनों को मेरे पल भर में ही तोड़ गया।
वैसे भी तो कोई उम्र भर साथ नहीं चलता, ये सोचकर दिल भर गया। बस फिर जवानी के 4 दिनों ने भी रंग दिखाए, जिंदगी की राहों में कहीं हंसी सपने सजाए, मगर इन सपनों ने भी थोड़े समय में फिर अपना संग छोड़ दिया। वैसे भी तो कोई उम्र भर साथ नहीं चलता, ये सोचकर दिल उखड़ गया। जीवन की इस ढलती संध्या में बुढ़ापा भी अब आ गया। उम्र का अब ये दौर जिंदगी को बहुत सता गया। इस दौर में न बचपन की मस्ती थी, न जवानी की उमंगे, बस सोच थी कि जीवन कहाँ से कहाँ आ गया। समय का दौर वहाँ से यहाँ तक आ गया, पर जीवन की सच्चाई तो सदा यही रही है। जीवन मृत्यु का खेल तो सतत चलता है और उगता सूरज धीरे धीरे ढलता है। वैसे भी कोई उम्र भर साथ नहीं चलता है। अगली कविता का शीर्षक है गुनहगार। चाहते हैं बहुत कुछ लिखना, पर मुश्किलों में ऐसे पड़े हैं, होश नहीं रहा हमें हमारा, कहाँ बैठे और कहाँ खड़े हैं। किसी और से तो क्या लड़े हम, मुद्दतों अपनी तकदीर से लड़े हैं। किसी और को क्या दोष दें हम, अपनी नज़रों में गुनहगार बड़े हैं। चाहकर भी कुछ न कर सके, हालात की जंजीर में जकड़े ऐसे पड़े हैं। चाहत है बहुत कुछ लिखने की, पर मुश्किलों में ऐसे पड़े हैं। अगली कविता का शीर्षक है बस इतना ही काफ़ी है। एक भूल ही काफ़ी है हर सीख मिटाने के लिए, एक फूल ही काफ़ी है ये बाग सजाने के लिए, एक हकीकत ही काफ़ी है हर ख्वाब भुलाने के लिए, एक टीस ही काफ़ी है हर दर्द बतलाने के लिए, एक गम ही काफ़ी है यूँ खुशी के जाने के लिए, एक आंसू ही काफ़ी है आँखों के पैमाने के लिए, एक पर्दा ही काफ़ी है हर राज छुपाने के लिए, एक तीर ही काफ़ी है नश्तर चुभाने के लिए, एक चीख ही काफ़ी है सन्नाटा मिटाने के लिए, एक मौत ही काफ़ी है ये ज़िंदगी गंवाने के लिए, एक नज़र ही काफ़ी है हर दिल लुभाने के लिए, एक होश ही काफ़ी है सोते को जगाने के लिए, बस इतना ही काफ़ी है तुम्हें ये समझाने के लिए। अगली कविता का शीर्षक है नारी। कोमलता में फूल है नारी, कठोरता में शूल है नारी, स्वयं में विरोधाभास है नारी, सच में एक कठिन अभ्यास है नारी, ईश्वर का भी सम्मान है नारी, बल से भी बलवान है नारी, विशालता में आकाश है नारी, सशक्तता का प्रयास है नारी, भक्ति की मूर्ति है नारी, अभावों की पूर्ति है नारी, सौंदर्य की पहचान है नारी, गुणों की खान है नारी, छल कपट से अबोध है नारी, ज्ञान विज्ञान से सुबोध है नारी, अपने युग की पहचान है नारी, दया और प्रेम की खान है नारी। अगली कविता का शीर्षक है बदलते तोहफे। तोहफे प्यार की सौगात हुआ करते हैं, तोहफे अनकहे जज्बात हुआ करते हैं, कभी प्यार के 2 बोल भी अनमोल तोहफा थे, आज ये तोहफे फिजूल खर्च की बात हुआ करते हैं। तोहफों की कीमतों से रिश्ते हैं बनने लगे, तोहफा देने वालों के ये हालात हुआ करते हैं। जैसे तोहफा हर बात का जवाब बन गया है, तोहफा न देने पर बड़े सवालात हुआ करते हैं। कभी स्वाद से तो कभी रिश्वत के तौर पर तोहफे हर मौके पर ज़रूरी बात हुआ करते हैं। तोहफे कब और कहाँ से टपक पड़े, मौसम बिन मौसम की ये बरसात हुआ करते हैं। अच्छा हो घर तोहफों में कोई व्यापार न हो, तोहफे तो दिल से दिल की बात हुआ करते हैं। तोहफे प्यार की सौगात हुआ करते हैं, सचमुच ये अनकहे जज्बात हुआ करते हैं। अगली कविता का शीर्षक है उसने। उसकी बातों ने मेरा इरादा बदल दिया, उसकी कस्मों ने मेरा वादा बदल दिया। मेरी तो कोई तमन्ना न थी,
पर उसने मुझे कुछ ज़्यादा बदल दिया। उसके वजूद ने मेरा ये अंदाज़ा बदल दिया। कैसे बदल सकता है कोई किसी को इस तरह, उसने बदल कर मुझे ये साबित कर दिया। उसकी कश्ती ने मेरा ये साहिल बदल दिया। अगली कविता का शीर्षक है आंसू। जीवन का एहसास है आंसू, जी हाँ कुछ खास है आंसू। क्या सिर्फ पानी की धार है आंसू, या खुदा की कोई मार है आंसू। एक अजीब दास्तान है आंसू, जैसे खामोशी की जुबान है आंसू। प्यार का आधार है आंसू, हर दर्द का इजहार है आंसू। राज हर बताने को तैयार है आंसू, कहीं दूर बहा ले जाने को तैयार है आंसू। हंसी का एक हिसाब है आंसू, हाँ बिल्कुल लाजवाब है आंसू। मानवता का आधार है आंसू, ममता दया और प्यार है आंसू। भगवान का वरदान है आंसू, एक बड़ा बलिदान है आंसू। कहीं इनकार तो कहीं इकरार है आंसू, मेरी समझ से पार है आंसू। अगली कविता का शीर्षक है कोई मिला नहीं। पूरी जिंदगी यूं बिता दी तुमने और अब कहते हैं कोई गिला नहीं। हम कैसे ये मान लें कि तुमको अब तक कोई मिला नहीं। भारी तूफान तुम पर ऐसे गुजरे और तुम कहते हो पत्ता भी हिला नहीं। इतनी बार मिल चुके हो उससे फिर भी कहते हो कोई सिलसिला नहीं। नजरे इनायत तुम पर रही खुदा की, बोलो कौन है जो तुम पर फिदा नहीं। जिंदगी ने मौके दिए कई कई बार, पर हर बार तुमने कहा अभी नहीं। कैसे जी है ये अपनी जिंदगी तुमने, जिसमें कोई सपना कोई तमन्ना ही नहीं। क्यों जीते हो खुद को यूं मार कर, याद रहे इंसान हो तुम कोई ईसा नहीं। क्यों बहाने बनाते हो तरह तरह के, तुमसे काम इतना भी तो हुआ नहीं। मिल तो तुम नहीं पाए हो किसी को, ऐसा नहीं कि तुमको कोई मिला नहीं। अगली कविता का शीर्षक है जज्बात। जज्बात कभी किसी की तकदीर होते हैं, तो कभी ये किसी की जंजीर होते हैं। शायद जज्बात निभाना बहुत मुश्किल होता है, दिल का दिल में उतर जाना बहुत मुश्किल होता है। ये जज्बात कभी अपने लगते हैं तो कभी पराए, कभी अजनबी तो कभी लगते हैं अपने ही साए। इन जज्बातों से कभी दिल खेलता है, तो कभी दिल इन जज्बातों को झेलता है। कभी एक हंसी याद है ये प्यारे जज्बात, तो कभी बुरे ख्वाब हैं ये प्यारे हमारे जज्बात। कुछ भी कहो मगर हरदम साथ हैं ये जज्बात, कभी जिंदगी तो कभी महज हालात हैं ये जज्बात। अगली कविता का शीर्षक है क्या करें। चाहते हैं खुद को बदलना, पर क्या करें खुद को बदल नहीं सकते। चाहते हैं हम भी संभलना, पर क्या करें टूटी पगडंडी पर चल नहीं सकते। खुशियों के तरानों का शौक हमें भी है, पर क्या करें तकदीर पर मचल नहीं सकते। हालातों ने साजिशें की हैं बहुत, पर क्या करें चाहकर भी संभल नहीं सकते। हम जानते हैं ये सब कुछ, मगर क्या करें मजबूर हैं बदल नहीं सकते। अगली कविता का शीर्षक है बेच दिए। पंडितों ने तो मंदिर के भगवान तक बेच दिए, नेताओं ने तो देश के सम्मान तक बेच दिए। पूछो मत मुझसे इस दौर में और क्या क्या न बिका, लोगों ने तो अब अपने धर्म ईमान तक बेच दिए। अगली कविता का शीर्षक है इंतज़ार। कभी इंतज़ार ज़रूरी है ज़िंदगी के लिए, कभी इंतज़ार मजबूरी है ज़िंदगी के लिए। कभी इंतज़ार ज़रूरी है दिले बेकरार के लिए, कभी इंतज़ार मजबूरी है किसी इजहार के लिए। कभी इंतज़ार ज़रूरी है दिल बिछाने के लिए, कभी इंतज़ार मजबूरी है कुछ पल बिताने के लिए। कभी इंतज़ार ज़रूरी है एक नज़र के लिए, कभी इंतज़ार मजबूरी है किसी सफ़र के लिए। कभी इंतज़ार ज़रूरी है दुनिया में आने के लिए, कभी इंतज़ार मजबूरी है दुनिया से जाने के लिए। कभी इंतज़ार एक मज़ा है ज़िंदगी के लिए,
तो कभी लंबी सजा है ये जिंदगी के लिए। अगली कविता का शीर्षक है कुदरत। होती हूँ हैरान देखकर ये कुदरत की माया, कल कल बहते झरने, पेड़ों की घनी घनी छाया, ये छम छम बरसती बूंदें, ये शीतल बहता पानी, ये पल पल बहती लहरें, ये दरिया की रवानी। कैसे जानूं कितनी है इन समुद्रों की गहराई, कैसे बताऊं कि क्या है ये पूर्वा और पूर्वाई। कैसे बनी ये कुदरत है, दिया किसने इसे ये रंग, दिल करता है मेरा भी झूमूं नाचूं इसके संग। कैसे चमकती बिजली है, कैसे बरसता है सावन, कैसे नाचे मोर यहाँ और कोयल कूके वन वन। कौन चमकाता चंदा को, किसने बनाए ये तारे हैं, सच पूछो तो इस कुदरत के ये सारे अजूबे प्यारे हैं। किसने बनाया ये सूरज, किसने दी इसको अग्नि, किसने खिलाया इन फूलों को, किसने दी इनको नरमी। देखकर ये तेरे रूप निराले, सोचूं कौन इन्हें है लाया, सचमुच हूँ मैं नतमस्तक, प्रभु देख तेरी ये माया। अगली कविता का शीर्षक है आखिर कब तक। कब तक ऐसे ही तुम अपनी जिंदगी बिताओगे, कब तक यूं अपने फैसलों पर गम किए जाओगे। एक दिन तो चले जाना है सभी को यहाँ से, कब तक फिर जीवन का ऐसा मरण मनाओगे। खतरों का खेल ही तो है आखिर ये जीवन, कब तक फिर इन खेलों से तुम बच पाओगे। सब कुछ तो हर किसी को नहीं मिलता यहाँ पर, कब तक फिर इन सब के लिए तुम डगमगाओगे। मन के हारे हार है, मन के जीते जीत, कब तक फिर इस हारे मन से तुम जीत पाओगे। अपने इरादों में बुलंदियां रखना ज़रूरी है, कब तक तुम फिर ऐसे भटकोगे और भटकाओगे। डगमगाहट छोड़ दो अपने इन विचारों की तुम, कब तक फिर इन उलझनों में खुद को उलझाओगे। राहें तो और भी पड़ी हैं जिंदगी की राहों में, कब तक फिर एक जगह पर तुम रुक पाओगे। तुम्हें चोट लगी थी उसका जख्म तो अब भर चुका है, कब तक फिर इस सूखे जख्म का तुम दुख मनाओगे। हवाओं के झोंके तेजी से इस तरफ आने लगे हैं, कब तक फिर जड़ से उखड़कर टिके रह पाओगे। जमीन से जुड़ना लाजिम है खड़े रहने के लिए, कब तक फिर बिन पंखों के गगन में उड़ पाओगे। जीवन की कटु सच्चाई का जहर पीना मजबूरी है ऐसी, कब तक फिर तुम इस बात से मुंह मोड़ कर रह पाओगे। बोलो आखिर कब तक। अगली कविता का शीर्षक है ऐ खुदा। हर शख्स में तू है, हर अक्स में तू है, हर शय में तू है, हर नक्श में तू है, हर दिल में तू है, हर जान में तू है। सबसे पास भी तू है, सबसे दूर भी तू है, सबके अंदर भी तू है, सबके बाहर भी तू है, सबके बीच होकर भी तू सबसे जुदा है। शायद इसीलिए ही ऐ खुदा तू खुदा है। अगली कविता का शीर्षक है सुना है। सुना है आजकल वो भगवान से डरने लगा है, पुण्य पाने के लिए वो पाप भी करने लगा है। जिंदगी का चस्का ऐसा लग गया है उसे कि जीने के लिए अब मरने लगा है। दान देने की आदत ऐसी लग गई है कि चोरी किए माल से भी दान करने लगा है। सारी उम्र कट गई उसकी ऐसे ही घूमते घूमते, पर अब मंदिर की सीढ़ियां चढ़ने लगा है। इस जन्म के कर्मों से बिगड़े ना अगला जन्म उसका, इन सब के बारे में सोच अब वो थोड़ा बदलने लगा है। सुना है आजकल वो भगवान से डरने लगा है। अगली कविता का शीर्षक है मैं क्या करता हूँ। न पूछो ऐ दोस्त क्या हाल है मेरा, न पूछो ऐ दोस्त मैं क्या करता हूँ। क्या बताऊँ अब हाले दिल मैं अपना, पल पल जीता हूँ पल पल मरता हूँ। सुनकर अब तुम हैरान न होना, मौत की तो बात ही क्या,
मैं तो जिंदगी से भी डरता हूँ, न पूछो ए दोस्त कि मैं क्या करता हूँ। मौसमे दिल भी कुछ अजीब है मेरा, महफिलों में दिल के नगमों पर रोता हूँ, तन्हाइयों में खुद पर हंसा करता हूँ, न पूछो ए दोस्त मैं क्या क्या करता हूँ। हालाते ज़िंदगी का आलम कुछ ऐसा है, दूसरों की कहूँ भी तो अब क्या कहूँ, अपने साए से तो मैं अब खुद लड़ता हूँ, न पूछो ए दोस्त मैं क्या करता हूँ। पल पल मरती इस जिंदगी से मुक्त होने के लिए तड़पा करता हूँ, न पूछो ए दोस्त क्या हाल है मेरा, न पूछो ए दोस्त मैं क्या करता हूँ। अगली कविता का शीर्षक है पाती कागज की। दूर दूर से आती हमारी ये कागज की पाती, हर सुख दुख की खबर है इसमें, हर गांव और शहर है इसमें, बने अपने सुख दुख की साथी हमारी ये कागज की पाती। पहले कबूतर संग आती थी अब डाकिया संग आती, चाहे तो हवा में भी है उड़ाती हमारी ये कागज की पाती। माना इसका चलन कुछ कम हुआ है, अब हर घर में टेलीफोन हुआ है, फिर भी दिल को यही लुभाती हमारी ये कागज की पाती। यूं इसकी कीमत कुछ भी नहीं, पर मानो तो बहुत कुछ यही, अपनों को अपनों से मिलाती हमारी ये कागज की पाती। बहुत कुछ छिपाए अपने भीतर, बहुत कुछ है इस पर निर्भर, अनेक उलझनों को सुलझाती ये महज कागज की पाती। सारा आलम महका जाती हमारी ये कागज की पाती। अगली कविता का शीर्षक है नकाब। आदमी कितने नकाबों में जीता है, इतना खोखला हो गया है भीतर से कि भर भर कर भी बिल्कुल रीता है। आदमी कितने नकाबों में जीता है, परिस्थितियां इस कदर हावी हैं उस पर कि अमृत के प्याले में भी विष पीता है। आदमी कितने नकाबों में जीता है। बेबसी का आलम कुछ ऐसा है कि सब कुछ सहकर होठों को सीता है। आदमी कितने नकाबों में जीता है। किस्मत के वार हुए हैं ऐसे ऐसे, पूछो ना उस पर क्या क्या बीता है। सच आदमी कितने नकाबों में जीता है। जिंदगी जीने के लिए इतना मजबूर है कि मर मर कर हर बार जीता है। आदमी कितने नकाबों में जीता है। अगली कविता का शीर्षक है कितनी मुश्किल है। आज कितनी मुश्किल है जिंदगी से जिंदगी की चाहत, आज कितनी मुश्किल है खुदा से बंदगी की चाहत। आज कितनी मुश्किल है फूलों से महक की चाहत, आज कितनी मुश्किल है पंछियों से चहक की चाहत। आज कितनी मुश्किल है इंसान से इंसानियत की चाहत, आज कितनी मुश्किल है बचपन से मासूमियत की चाहत। आज कितनी मुश्किल है दिल से प्यार की चाहत, आज कितनी मुश्किल है दर्द से राहत की चाहत। आज कितनी मुश्किल है साज से शहनाई की चाहत, आज कितनी मुश्किल है शोर से तन्हाई की चाहत। आज कितनी मुश्किल है आंखों से जज्बात की चाहत, आज कितनी मुश्किल है किस्मत से करामात की चाहत। अगली कविता का शीर्षक है दर्द। हर बात में दर्द है कहीं ना कहीं, हर याद में दर्द है कहीं ना कहीं, हर दिल में दर्द है कहीं ना कहीं, हर राज में दर्द है कहीं ना कहीं, हर हंसी में दर्द है कहीं ना कहीं, हर आवाज में दर्द है कहीं ना कहीं, हर जीत में दर्द है कहीं ना कहीं, हर हार में दर्द है कहीं ना कहीं, हर प्रीत में दर्द है कहीं ना कहीं, ये दर्द बड़ा बेदर्द है कहीं ना कहीं। प्रकृति को समर्पित की गई अगली कविता का ये शीर्षक है मुझे अच्छा लगा। उस पंछी का यूं गुनगुनाना मुझे अच्छा लगा, इस हवा का यूं गुदगुदाना मुझे अच्छा लगा, फूलों से घर को महकाना मुझे अच्छा लगा, किरणों का फिर चमक जाना मुझे अच्छा लगा, बरखा का ये नीर बहाना मुझे अच्छा लगा, सूखे मौसम में यूं भीग जाना मुझे अच्छा लगा, ऐसे में बिजली का चमक जाना मुझे अच्छा लगा, सांझ का फिर यूं ढलते जाना मुझे अच्छा लगा। अगली कविता का शीर्षक है कुछ देर ठहरो जरा।
मौत से मुझे जिंदगी को चुराना है, एक नए सिरे से फिर मंजिलों को ढूंढ लाना है। मौसमे बहार में खिले खिले हैं ये जो गुल, कांटों की कसक से फिर इन गुलों को बचाना है। पल भर के लिए बेचैन करके इस दिल को, गुजरे वक्त से फिर कुछ लम्हों को चुराना है। ए वक्त मेरे लिए तो कुछ देर ठहर ज़रा, अपनी आँखों में फिर इन ख्वाबों को सजाना है। ये तकदीर ज़रा साथ दे तो कुछ बात बने, अपने कुछ रूठे हुए अपनों को मनाना है। मौत से डरना तो अब छोड़ दिया मैंने, जिंदगी को जीकर जिंदा दिली से जाना है। ए वक्त थोड़ा वक्त और दे दे मुझे, हसरतों के इस गुलशन को अब महकाना है। अगली कविता का शीर्षक है सूखा हुआ दिल। सावन हर किसी को भिगोकर जाए ऐसा तो ज़रूरी नहीं होता, शायद टूटे हुए दिल पर मौसम का असर नहीं होता। सावन में भीगकर भी शायद भीगता नहीं आदमी, शायद उसका दिल ही बहुत सूखा हुआ होता है। सावन के गीत क्या गाएगा वो जिसका दिल टूटा हुआ होता है। दर्द भले ही न निकले सुर से, रिमझिम का गान नहीं निकलता, सूखे हुए दिल का ये दर्द जरा बेदर्द सा हुआ करता है। अगली कविता का शीर्षक है ये पैसा। कितना मगरूर है ये पैसा, कितना खुदगर्ज है ये पैसा। पैसा है तो हर दिन दिवाली, ये नहीं तो दिवाली भी खाली। क्यों इतना ज़रूरी है ये पैसा, सबकी मजबूरी है ये पैसा। हर रिश्ते की डोर है ये पैसा, बहुत बड़ा चितचोर है ये पैसा। पल भर में ईमान भुला दे पैसा, गैरों को भी अपना बना दे पैसा। खुद में एक बड़ी करामात है पैसा, सबको भुला दे ऐसा हालात है पैसा। कदर इसकी सबको करनी पड़ती है, कीमत इसकी हर जगह भरनी पड़ती है। अब तो मंदिर में भी भगवान है पैसा, हाय ये कितना महान है पैसा। पैसा ही सबकी पहचान है आज, पैसे से ही धर्म ईमान है आज। पैसा ही सबसे गुणवान है आज, इंसानों का तो ये भगवान है आज। बस अब हो गया। अगली कविता का शीर्षक है मेरा पता। सबने लेकर आए जहां, गुजरात में नाम है उसका। अहमदाबाद को कौन न जाने, गरबा पर्व तो प्राण है उसका। अहमदाबाद में रहते जहां, शाही बाग में स्थान है उसका। 10 मालों का बना है टॉवर, गगनचुंबी उफान है उसका। छठे माले पर घर है मेरा, मानो ये एहसान है उसका। जाली वाला लगा है दरवाज़ा, घर के ऊपर स्थान है प्रभु का। इसे नज़र लगे न कभी किसी की, हमें बहुत आराम है उसका। ये जैसा भी है हमें बहुत है प्यारा, दिल में बड़ा अरमान है उसका। किसी पर कोई आँच ना आए, ऐसा कुछ पैगाम है उसका। अगली कविता का शीर्षक है रिश्ते। किसी ने ठीक ही कहा है, ये सभी रिश्ते कोई महके गुलाब नहीं होते। कभी मोम से बने तो कभी पत्थर से बने, ये सभी रिश्ते इन सवालों के जवाब नहीं होते। कभी अंधेरों में तो कभी उजालों में पले, ये सभी रिश्ते चमकते महताब नहीं होते। कभी अपनों से लगे तो कभी गैरों की तरह, ये सभी रिश्ते बहाकर ले जाने वाले सैलाब नहीं होते। कभी आँखों को रुलाने वाले तो कभी होठों को हंसाने वाले, ये सभी रिश्ते एहसासों का कोई हिसाब नहीं होते। कभी कच्चे धागों से बंधे तो कभी अटूट डोर से जुड़े, ये सभी रिश्ते हर जगह तो लाजवाब नहीं होते। बहुत कुछ निर्भर है आसपास के हालातों पर, ये सभी रिश्ते खून के रिश्तों के मोहताज नहीं होते। बना सकोगर तो बना लो, निभा सकोगर तो निभा लो, पल भर की जिंदगी में ये कोई ख्वाब नहीं होते। अगली कविता का शीर्षक है अपनी पहचान। जब हम खुद पर जरा निगहबान हुए, पहचान कर तब खुद को काफ़ी हैरान हुए। जिन खामियों को कभी देखा करते थे दूसरों में, अब उन्हें खुद में पाकर हम बड़े परेशान हुए। हम खुद को देख सके अब खुद ही, मानो ये खुद पर हमारे एहसान हुए। ये हकीकत जानकर फ़र्क पड़ा कुछ ऐसा हम में,
आज जैसे हम पहली बार एक इंसान हुए। जिंदगी गुजर रही थी कितनी कठिन राहों से, पर अब जीवन के ये रास्ते कुछ आसान हुए जब हम खुद पर जरा निगहबान हुए। अगली कविता का शीर्षक है बदलती हवा। पेड़ों की छाया में भी अब धूप लगने लगी है, शायद जिंदगी अब करवट बदलने लगी है। अरमान दिल के सभी धोखा सा दे गए हैं, सपने आंखों के कहीं खो से गए हैं। तकदीर में तड़प अब फिर मचलने लगी है, अब तस्वीर शायद अपना रंग बदलने लगी है। भारी तूफान हम पर गुजरा मगर आसरा कम था, बदलती हवा के इस झोंके में शायद बहुत दम था। अपनी मंजिलों में तलाश फिर भटकने लगी है, अब तो कदमों से यूं राह फिसलने लगी है। उम्मीद न पहले थी और न अब है अपनों की, चाहत फिर क्या रखे हम गैरों से सपनों की। दिल के इस आईने में गूंज फिर चटकने लगी है, आसमां में शायद गम की बिजली चमकने लगी है। दिलो दिमाग में अब एक ही सोच घर कर गई है, हम जिंदगी से और जिंदगी हमसे डर गई है। सूखे मौसम में ये आँख फिर बरसने लगी है, शायद जिंदगी अब करवट बदलने लगी है। अगली कविता का शीर्षक है विश्वास। यूं ही किसी की आवाज में इतना दर्द नहीं होता, मुझे बता हर कोई तो यहाँ बेदर्द नहीं होता। इतना तो विश्वास कर मुझ पर, दवा देने वाला जरूरी शिकारे मर्ज नहीं होता। कुछ कह देने से दिल का दर्द हल्का हो जाएगा, यूं थोड़ा राज खोल देने में कोई हर्ज नहीं होता। तू अपना दर्द बता तो सही मुझको, तंगदिली के इस जहां में हर कोई खुद गर्ज नहीं होता। यूं ही किसी की आवाज में इतना दर्द नहीं होता, मुझे बता हर कोई तो यहाँ बेदर्द नहीं होता। अगली कविता का शीर्षक है अपना घर। अपने घर की याद मुझे बहुत आती है, और जब आती है तो बार बार आती है। कहीं भी जाऊं चाहे कहीं भी रहूं, अपने घर की छवि न मन से जाती है। ऐ घर तेरी याद मुझे बहुत आती है, तेरे दरवाजे तेरी दीवारें तेरे रंगों से लगाव इतना हो गया है, इसके सामने महल की कीमत भी कम नजर आती है। ऐ घर तेरी याद मुझे बहुत आती है, तुझ में छिपा जो अपनापन है, स्नेह है और जो प्यार है वह इतना है कि हर जिक्र में बस तेरी ही बात आती है। ऐ घर तेरी याद मुझे बहुत आती है, तुझ में मेरा बचपन और मेरी बहुत सी यादें रच बस गई हैं कुछ इस तरह से कि गुजरती हवा से उड़ती तेरी ही खुशबू आती है। ऐ घर तेरी याद मुझे बहुत आती है। माना कि आज दूर हो गए हैं तुझसे, मगर आलम फिर भी कुछ ऐसा है कि सलाम करते हैं उस राह और गली को जो मेरे घर की तरफ से होकर जाती है। ऐ घर तेरी याद मुझे बहुत आती है। अगली कविता का शीर्षक है आस। पल भर के लिए हर पल में समा जाने की है आस, जमीन से जुड़े रहकर उस आसमां को पाने की है आस। मेरी आंखों में रहा करते हैं हमेशा कुछ सपने, अब इन सपनों को एक हकीकत बनाने की है आस। इस दिल में बना हुआ है अरमानों का कोई बसेरा, इस बसेरे में अब खुद बस जाने की है आस। इन कदमों को जरा मंजिलों का चेहरा है देखना, और फिर इस चेहरे को जिंदगी में लाने की है आस। जिंदगी में सवालों के हैं अनगिनत सैलाब, इन सवालों को अब मेरे जवाब पाने की है आस। आस है कि मेरे ख्वाब सभी पूरे होंगे एक दिन, बरसों से मुझे उस एक दिन की ही तलाश है। पूरी होगी मेरी हर आस, दिल को ये विश्वास है। अगली कविता का शीर्षक है खामोशी की जुबां। बेरुखी हुआ करती थी जिनसे किसी जमाने में, आज इंतजार है उन्हीं का इस गरीब खाने में। वक्त ऐसे भी रुख बदला करता है क्या, कैसे इतनी देर लगा दी किसी को आजमाने में। अपने होकर भी कैसे गैर बने रहे वो,
अरसा इतना बिता दिया एक हक जताने में, सवाल सिर्फ एक ही पूछा था तुमसे, सालों लगा दिए तुमने एक जवाब लाने में। इमारत तो बनकर ढह भी चुकी कब से, तुमने उम्र बिता दी सपनों का एक महल सजाने में। खामोशी की भी जुबां हुआ करती है, ऐसा पता चला तुम्हारे यूं मुस्कुराने में। अगली कविता का शीर्षक है पता चला। एक बार गिरकर वह उठ नहीं पाया, एक बार गिरकर वह उठ नहीं पाया, बहुत कोशिशें की थी उसने तो संभलने की, मगर वह संभल नहीं पाया। पूछने पर किसी से पता चला ये कि वो किसी की नजरों से गिरा था। अगली कविता का शीर्षक है तुम क्या जानो। तुम क्या जानो मुस्कुराहट का मोल, पूछो उससे जिसे जिंदगी ने रुलाया हो। तुम क्या जानो आहट का मोल, पूछो उससे जिस पर तन्हाई का साया हो। तुम क्या जानो आंसुओं का मोल, पूछो उससे जिसने ये नीर बहाया हो। तुम क्या जानो सुख का मोल, पूछो उससे जिसे जिंदगी ने दुखाया हो। तुम क्या जानो अपनों का मोल, पूछो उससे जिसे अपनों ने ठुकराया हो। तुम क्या जानो बंदगी का मोल, पूछो उस मीरा से जिसने इसमें जीवन बिताया हो। तुम क्या जानो जिंदगी का मोल, पूछो उससे जिसने मौत को गले लगाया हो। तुम क्या जानो कविता का मोल, पूछो उस कलम से जिसने ये गीत गाया हो। तुम क्या जानो रोशनी का मोल, पूछो उस वीराने से जिसे अंधेरों ने डराया हो। तुम क्या जानो जल का मोल, पूछो उस प्यासे से जिसे इसने तरसाया हो। तुम क्या जानो वाणी का मोल, पूछो उस बेजुबां से जिसने इसे गंवाया हो। तुम क्या जानो कहानी का मोल, पूछो उस बच्चे से जिसने इन्हें सुनकर बचपन बिताया हो। अगली कविता का शीर्षक है मेरी माँ। एक पल सोचूं तू ऐसी है, एक पल सोचूं तू वैसी है, क्या क्या सोचूं तू कैसी है, जैसे सोचूं बस तू वैसी है। तुझ में कितने हैं रूप समाए, गुस्से ने भी तेरे फूल बरसाए। तू ममता की ठंडी छाया, तुझ बिन कौन है हमको भाया। मेरा जन्म और मेरा जीवन ये सब कुछ तेरा है प्रताप। खुद को देखूं तो तुझे पाऊं, तुझे छोड़कर कहाँ मैं जाऊं। तेरी हर बात में छिपा स्नेह है, जिसने इसे समझा सुख पाया। त्याग प्रेम और दया है तू, कड़ी धूप में तू घनी छाया। क्या क्या लिखूं तेरे बारे में, सच पूछे तो तू ऐसी है। मंदिर में हो देवी की मूरत, माँ बिल्कुल तू वैसी है। अगली कविता का शीर्षक है कुछ ऐसा है। देखकर जिसे हैं सब हैरान, मेरे पास कुछ ऐसा है। मैं खुद से हूँ बेखबर, ये एहसास कुछ ऐसा है। टूटकर भी जो टूट ना सके, ये विश्वास कुछ ऐसा है। जमीन छूकर चलता है, मेरा आकाश कुछ ऐसा है। हम जीतेंगे एक बार फिर, ये आभास कुछ ऐसा है। अगली कविता का शीर्षक है इतना ना झुक। इतना ना झुक के लोग तुझे गिरा दें, इतना न तन के लोग तुझे भुला दें। इतना न डर के लोग तुझे भटका दें, इतना न अकड़ के लोग तुझे झटका दें। इतना नरम न बन के लोग तुझे निगल जाएं, इतना गरम न बन के लोग तुझसे जल जाएं। इतना सुलभ न बन के लोग तुझे कुछ न समझ सकें, इतना दुर्लभ न बन के लोग तुझसे मिल न सकें। संतुलन शायद इसलिए ज़रूरी है ज़िंदगी में, इसके बिना जीना जैसे मजबूरी है ज़िंदगी में। वैसे कुछ भी नहीं मुश्किल इस ज़िंदगी में, गर अपने हौसले हों बुलंद इस ज़िंदगी में। अगली कविता का शीर्षक है उन्हें क्या पता। वे तो मेरी शेरो शायरी का लुत्फ बड़े मज़े से हंस हंस कर उठाते रहे। मेरे शेरों का दर्द उन्हें बड़ा किताबी लगा, इन लफ्ज़ों को लिखकर हम नीर बहाते रहे। वे तो दाद देकर चले गए अपने घर, हम सबसे अपनी नज़रें छुपाते रहे।
अगली कविता का शीर्षक है मजबूरी। उन्होंने हमसे बहुत कुछ कहा पर हम कुछ कह न सके। शायद ये उनकी आदत थी कि वे चुप रह न सके, पर ये हमारी मजबूरी थी कि हम कुछ कह न सके। हम वाकिफ थे अपने हालात से, इसलिए हम सब कुछ सह सके। अगली कविता का शीर्षक है खोज। बेचारे पंडित को देखो, मंदिरों में भगवान को खोजे। बेचारे मुल्ला को देखो, मस्जिदों में रहमान को खोजे। मुझ पागल को देखो, दुनिया में इंसान को खोजे।